क्या आप इस नॉर्मल किल साउंड को इस साउंड में और इस ब्लड इफेक्ट को इस ब्लड में और जोन इफेक्ट को इस जोन इफेक्ट में बदलना चाहते हो? तो ये वीडियो पूरा देखना, मैं आपको सारा प्रोसेस बताता हूँ। लेकिन उससे पहले, मेरा नाम है ब्लिंक और मैं आपके लिए ऐसी ही अमेजिंग गेमिंग ट्रिक्स लाता रहता हूँ, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को फॉलो ज़रूर कर देना। तो देखो, ये सारे कूल इफेक्ट्स पहले हमारे इंडियन सर्वर में थे पर बाद में रिमूव कर दिए गए। इन्हें वापस लाने के लिए हमें बस एक VPN की ज़रूरत पड़ेगी। आप क्विक VPN ट्राई कर सकते हो, ये कोई प्रमोशन नहीं है, बस सच में बहुत स्मूथली वर्क करता है। ट्रिक कैसे यूज़ करनी है? VPN में कोई भी लोकेशन कनेक्ट करो और अपना फ्री फायर ओपन करो। गेम स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लग सकता है पर टेंशन मत लो, जैसे ही आप गेम ओपन करके एक मैच स्टार्ट करोगे आपके सारे नए इफेक्ट्स एक्टिवेट हो जाएंगे। एक प्रो टिप, गेम के अंदर आने के बाद आप अपना VPN बंद भी कर सकते हैं। VPN ऑफ करने से आपके इफेक्ट्स बिल्कुल बंद नहीं होंगे। अगर ये ट्रिक मस्त लगी हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है मेरे भाई।